वेलकम टू आवर चैनल बनियान। अच्छा आम सहित आज आउ जन अच्छा किए नानी ए नानीटा को आम नहीं जाऊँ हैदराबाद छाड़ापी। तो सका ट्रेन आमर अच्छी मैंने एत कुहुड़ी पड़ी ओडिशा रे कही हेनी। आम घर भाई वीडियो कर स्टार्ट करी बोली बट आम लेट हो गला से घरे किसी कर पार्लुनि से गाड़ी बनाऊँ। चलो स्टेशन में पहुंच कथा हवा। शाबाश बेटा बहुत बढ़िया। आम ऑलरेडी स्टेशन पर बाहरी गलु आ देखि पारुथिबे बाहर को बलिया कुहुड़ी। A few moments later. फाइनली आम स्टेशन में पहुंच गलु। 8:45 ट्रेन अच्छी ऑलरेडी 8:30 हो सारे। चलो ए भितर को जीवा आम ट्रेन में भी जल्दी जल्दी जाई बसी जीवा तापर देखिबा कौन हो। चलो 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 हे आम ट्रेन में भी बसी गलु। ट्रेन आसी बसी गलु से भी पूरा ठीक टाइम रे हम 5टा रे उठी तो फल आमको माने पूरा परफेक्ट मिली। फल आमको माने पूरा परफेक्ट मिली। हमें पूरा परफेक्ट ट्रेनटा मिलला नहीं भुवनेश्वर मिलला कटक ट्रेनटा मिस हो जाइतला। मिस हो ट्रेन हजी जाइतला मु जानी बा। गजब बेइज्जती। हां वो किए तमे की कौन हो तुम? मैं गुल्लू टैक्सी ड्राइवर। हम ट्रेन में कटक रे पूरा ना चलो सत्ता ना एकदम सही एक्चुअली हमें ट्रेन टा भुवनेश्वर जाऊँ। आम ट्रेन टा जिते भी बुक कर भुवनेश्वर देखी ना कटक रे ट्रेन टिकेट नथिला तो सेति पे हमें भुवनेश्वर किछि भी ए दुआने। फाइनली आम भुवनेश्वर सिकंदराबाद पे बाहरी सारी छू। आम सहित एमती आम पूरा वीडियो देखो आम कौन कौन करछु कौन नहीं। चलो देखो ट्रेन खाली अच्छे ना जिते खटी कर गंजाम पहुँचलु मुझे तो आसिक शोई पड़ी सीधा ताको ड्यूटी दिखाई फोन देखा कौटी के पहुँचला देखिए कह कौन कला देख रंगवती बस रील्स कर देख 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 से कौन ये मौसा नौ रे। रुको जरा सबर करो। से रंगवती रील्स करते ये रंगवती बस फ्री फायर खेल पुणी फोन चार्ज गेंजा है कि खेल मागिला भिक मागिला मो फोन दिए रे चार्जर दिए रे खेली रे देखो पुणी दयाक फोन देवर पुणी खेलुंट बसी जाइए हे माइला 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 ध ध तक छुआ दीटा ट्रेन में बस बस मन भारी दुख पूरा बोरिंग हो गले। देख कौन हो देख खाई सारा पर कल गोटे आगे दिखाई दायित्व ट्रेन सफा कर आम खाऊलु पूरी आ बंधा। देख देख ये बनिता मैडम बसिकी आमको देखा जीतिक सब जगह पड़ी सब तांकर बोली सरला तांकर जगह देखा एवं बसिकी गीत गाँव पुणी मथारे ओढ़ना देवी सासू घर चली जीवी। चलो अभी किस समय रेस्ट नहीं जावा। इवनिंग हो सारी आम रेस्ट नहीं सारी उठी गरम गरम चा पीऊँ। ये मैडम तो एपर्त शोई उठी भी ना देखो मैडम को निदटा आम निदटा को भांगी देलु। देखो देखो उठी सारिकी कार को चिंता उठी खाइबा चिंता। शाबाश बेटा। हाय गुड मॉर्निंग। कौन हूँ कौन मुझे जानी पारे हाथी पेट भीतर पिंपुड़ी पशिया चेष्टा कर लगुच मत गजब बेइज्जती है। प्रबल शीत एठी आमर ट्रेन पड़ी जाऊनी आगु रुको जरा सबर करो। पर सिकंदराबाद आसो
ବସିଛୁ କଣ କରିବୁ କି ଦୁଃଖ ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଚଲ ଆମେ ଓହ୍ଲେଇଲା ପରେ ପୁଣି ଦେଖା ହବା ହାଏ ମ୍ୟାଡାମ ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ହେଇଛି? ତାଙ୍କର ଟ୍ରେନଟା ପଡ଼ିଯାଇଛି ବୋଲି ବସିକି ବୋର ଲାଗିଲାରେ ଆଉ ହବନି। ଆଉ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି? କ'ଣ କରିବା? କ'ଣ ଯାଇକି ଟ୍ରେନ ପଛପଟେ ପେଲି ଦଉନାହାନ୍ତି, ଟ୍ରେନଟା ଆଗକୁ ପଳେଇବ। କଥାଟା ମୁଁ ସେତିକି ତମକୁ କହୁଛି ଟିକେ ଯାଇ ଟିକେ ଖାଲି ଏମିତି ଆପଣ ଖାଲି ଏମିତି ହାତ ଲଗେଇଦେଲେ ସେ ମନ ମନ ଯାଇ ସିକେନ୍ଦ୍ରାବାଦ ରଖିବ। ମୁଁ ଯଦି ସେତିକି ମୋ ପାଖରେ ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟ ଥାନ୍ତା ମୁଁ ଆଜି ଏ ଜାଗାରେ ନଥାନ୍ତି। ତମର ଅଛି, ମୁଁ ଆଜି ଏ ଜାଗାରେ ନଥାନ୍ତି। ତମର ବଡି ଅଛି। କେମିତି ବଡି ଅଛି ଆଉ ଟିକେ ଦେଖେଇବେ କି? ତୁ ଖାଲି ଏଠି ଯିବୁ ଏଠି କରିଦେବୁ ଏମିତି ଧକ୍କାଟେ ମାରିଦେବୁ ଟ୍ରେନ ପୁରା ଗଡି ଗଡି ସିକେନ୍ଦ୍ରାବାଦରେ ପହଞ୍ଚିବୁ। ଯେମିତି ମତେ ଏଠି କରିକି ଦେଖେଇଲେ ଆପଣ ଯଦି ସେମିତି ସେଠି କରନ୍ତେ ଆମେ ଟିକେ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ କରି ଦେଖେଇଲେ ଆମେ ଟିକେ ବହୁତ ଖୁସି ହୁଅନ୍ତୁ। ଆମେ ବି ଯାଇକି ପହଞ୍ଚି ଯାଆନ୍ତୁ ଆମର ଆରାମସେ ଆଉ ପଡିକି ରହନ୍ତାନି ଟ୍ରେନଟା ଆମର ଏଠି। ଟିକେ ଦୟାକରି ଯେମିତି ଥିଓରି ବୁଝେଇଲେ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ଟିକେ फाइनाली आम हैदराबाद पहुंची गलु स्टेशन रे तापर कौन कही सी हैदराबाद से एत खुशी जे सी कौन आगु कह से भी सेटा भी भूली गला। चलो तेरे शुणु से आगु कौन कौन कहते आमे मु बहुत खुशी अच्छे हैदराबाद से पहुंची हैदराबाद मोर सबुठ बढ़िया जगह मत बहुत पसंद लगे। A few moments later. हाय फाइनाली आम आसी पहुंची गलु नानी घरे। आउ गोटे को खोजुते आ गोटे को एते माने कही हबन जाके लाट्रिन पहुंची खराब बहुत अच्छी नानी कौन कर देखिए मैडम आप कौन कर ये कौन हो चा फा कला पुओ कौन कर देखिया हाई कहीदेल हाई कहीदेल हाई कहीदेल फाइनाली आम जर्नी देखिले आपण माने केमती थिला आउ आम तीन पागल मानक भी देखिले हरकत देखिले एटा मते कमेंट माध्यम रे जणेबे आउ किछि नाही। थैंक यू आम वीडियो टी को पूरा देखिथिबारु एंड प्लीज शेयर एंड सब्सक्राइब माय न्यू यूट्यूब चैनल बनी एंड पीहू। बाय बाय।